हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी। मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ ओरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में, जो कि सूखी खांसी का सबसे बढ़िया सिरप है। ये आप देख सकते हैं ओरेक्स डीएक्स, जो कि मार्केट में इसकी सबसे ज़्यादा डिमांड है। और ये आपको 100 ml में भी मिल जाएगी और 50 ml में भी मिल जाएगी। 100 ml के जो प्राइस हैं वो 145 रुपीज़ हैं और 50 ml जो आती है इससे छोटी वो 93 रुपीज़ की आती है। और यह फाइजर कंपनी द्वारा इसका बनाया जाता है।